हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जाबिर। आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम अमोक्सिसिलिन, पोटासियम क्लावनेट ओरल सस्पेंशन के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। दोस्तों, अगर आपके बच्चे को निमोनिया है, खांसी है, जुखाम है, नाक से पानी बह रहा है, बुखार है, इन्फेक्शन है या फिर यूरिन में इन्फेक्शन है या पेट में इन्फेक्शन है, तो इन सभी कंडीशन में डॉक्टर द्वारा कौन सा सिरप दिया जाता है और इस सिरप के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। दोस्तों, एग्यूमेंटिन के नाम से, एडवेंट के नाम से और नोमोक्सिवी के नाम से ये एथिकल में आते हैं। इनको आप खरीद सकते हैं। मेरे पास इस टाइम सेनसीवी के नाम से एक जेनरिक दवा है। इसका सेम कंटेंट है। आप किसी भी अच्छी कंपनी का खरीद सकते हैं। इसकी कीमत है मार्केट में लगभग 60 रुपये 82 पैसा और ये 30 ml में पाउडर आता है। इसके साथ आप डिस्टिल वाटर डिजोल्व करके अपने बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों, ये एक तरह का एंटीबायोटिक है, काफ़ी अच्छा और सेफ एंटीबायोटिक है, काफ़ी फेमस एंटीबायोटिक है। यह आपके बच्चों के कई रोगों को ठीक करने में काम करता है। दोस्तों, जैसे आप इसके अंदर डिस्टिल वाटर डाल देंगे तो आपको लगभग 5 दिन या 7 दिन के अंदर अंदर आप अपने बच्चे को यह दवा इस्तेमाल करा देनी है। ज़्यादा लंबे समय तक इस्तेमाल ना कराएं, इसको ऐसे ही ना रखें। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में। दोस्तों, यह दवा डॉक्टर खांसी, बुखार, इन्फेक्शन में बहुत ज़्यादा देते हैं। दोस्तों, अगर आपके बच्चों को छाती में इन्फेक्शन है, छाती में बलगम है, निमोनिया पड़ रहा है, खांसी कर रहा है, छाती में इन्फेक्शन है, उसमें भी ठीक रहता है, बहुत ही अच्छा काम करता है। इसके साथ साथ अगर आपके बच्चे को बुखार है, टाइफाइड बुखार है या फिर इन्फेक्शन का बुखार है, ESR बढ़ गया है, TLC बढ़ गया है, इन्फेक्शन को भी ठीक करता है। इसके साथ साथ अगर आपके बच्चे को पेट में इन्फेक्शन है, यूरिन में इन्फेक्शन है, किसी भी तरह का बॉडी पे घाव हो गया है, चोट लग गई है, तो उन सभी कंडीशन में भी यह काफ़ी अच्छा काम करता है। इसके साथ साथ दोस्तों, दांत में इन्फेक्शन है, कान में इन्फेक्शन है, आँख में इन्फेक्शन है, कहीं पे चोट लग के घाव हो गया है, तो उन सभी कंडीशन में भी, इन्फेक्शन में भी, हर तरह के बुखार को ठीक करने में काफ़ी अच्छा काम करता है। सबसे ज़्यादा यह निमोनिया को ठीक करने में, बुखार को ठीक करने में दिया जाता है। दोस्तों, इस सिरप की डोज आपका डॉक्टर आपके बच्चे के हिसाब से, आपके बच्चे के वेट के हिसाब से आपको बताएगा। इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन सिर्फ और सिर्फ जानकारी के लिए है। दोस्तों, इस सिरप को हल्के गर्म पानी के साथ भी आप बच्चे को दे सकते हैं और बिना पानी के भी आप बच्चे को पिला सकते हैं। जैसे आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो बच्चे को कुछ समय के बाद आराम मिलेगा। और दोस्तों, यह सिरप के रूप में, टैबलेट के रूप में मार्केट में आता है। किसी भी अच्छी कंपनी का ख़रीद के आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे बॉडी रिएक्शन होना, लूज मोशन होना। तो इसलिए केवल और केवल डॉक्टर की सलाह से इस्तेमाल कराएं, अपनी मर्जी से बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। कुछ सुझाव रहता है कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें। अगर आप मुझसे इस प्रोडक्ट के बारे में कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे मैसेज कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैं आपको तुरंत रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूंगा। बस दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।